वालेकुम गाइस। आज का व्लॉग करते स्टार्ट। तो गाइस आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मेरा मोबाइल हो गया रिपेयर। तो देखना है, दिखा दो। 3 2 सॉरी है 1 क्या हो गया 2 एंड 1। चलो दिखाओ गाइस को, ये देखिए फुल जूम करके दिखाओ कि भाई ये पूरा रिपेयर हो गया मेरा मोबाइल। इसकी बैक वैक सब लग गई। अब ये वो लगा ना फुल पकड़ मोबाइल। अब इसके लिए मैंने कवर लिया हुआ, दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, मैं आपको भी कवर दिखाता हूँ। रुको, बैक टी शर्ट तो ठीक हो। ये चलो लगा के दिखाता हूँ आप लोगों को। गाइस थोड़ा सा वो वायर टेढ़ा हो रहा है। हाँ लगा रहा है कैसा प्यारा, ये देखो। तो गाइस ये मैंने कवर लिया इस मोबाइल के लिए। ये तो रिपेयर हो गया है। तो ये दिखा रहा था ओ भाई आपके भाई 4 क्लास में चला गया। पता शॉट डाला था, आपने देखो कि मैं पेपर चलते थे रमज़ान में। तो रमज़ान कितने टाइम बहुत हो गया। ये बैग है मेरे, नए लाया था मैं। कॉपी वॉपी है मेरी, कॉपी वॉपी है। तो ये कॉपी आ गया ना मेरी, आ गई सारी में। ये बुक्स है, ठीक है। और बाकी बाहर को थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ कि क्या है हमारा पूरा साइज। चलते हैं वो थोड़ा ना गटर बनवाना है, और यार एक सीन हो गया आपके साथ। बाहर ना हमारे ना मतलब सामने मेरी आनी का घर है। तो उधर ना मेरे आनी की बेटी है ना, वो खड़ी है। अब उनको तो दिखा नहीं सकता, तो अभी बाहर नहीं जा रहा हूँ। आपको अंदर अंदर का ही दिखा देते हैं। और ये मुझे ठंडा पड़ी है। अच्छा आपको मैं एक बात बता रहा हूँ कि ना ऐसे ना दिन से ना हम गए थे शादी में धूली घाट, सुना ही है नाम। और उधर से हम बारात लेके आए थे दरवाजे से ना, मेरी आनी की शादी थी। तो और ना मेरे आनी दूसरी आनी है ना, उनके देवर की बेटी। तो जब ही ना तो हम चले गए हैं तो उनको बारात लेके गए। मज़ा तो बहुत आया, लेकिन आउट क्लास अच्छा मज़ा आया हमें। सारे बस में बैठ कर आए। कैसे ब्लॉग तो नहीं बनाया क्योंकि लड़कियाँ आई थी, तो मेरे बाल भी बन रहे नहीं है उल्टा। ये कुछ सीन ऐसा है। ओ गाइस एक बात है यार, कब तक मैं ऐसे पकड़ के ब्लॉग करता हुआ आगे आई के बाद फ्री होनी चाहिए ना कोई शिट। तो भाई 1500 की किट है। और आपको मैं बता रहा हूँ, मेरे चाचू हैं, उनका नाम ताहिर है। तो उन्होंने अपनी एक ना मतलब जीमेल आई डी टाइप कर दिया msa.customize gift store। टिकटॉक पर लिखो कि आई डी आ जाएगी। आप उस पर छल्ले होते हैं ना, जैसे नेम वाले छल्ले, सारे छल्ले, ब्रेसलेट अपने नेम के, चेन लड़कों के लिए, वो चल रहा T800। आपको सिर्फ 1450 में देगी, थोड़े से रेट पर है। और हेयर ड्रायर बड़ा वाला शायद आपको मिल जाएगा 1400 का। और वो जो 100 फीट मैजिक पाइप जो है ना, वो आपको मिल जाएगा 1000 का। बाकी आप खुद ही देख लीजिएगा। और 170 का आपको नाम लिखा छल्ला मिलेगा, उस पर नाम लिखेंगे आप। पैमार का वगैरह सब नहीं, मुझे ऐसे लिखते ना 170 में। अब बाकी जगह आप जाओ तो आप देखो 250, 300, 300, 350 लगाए हुए क्या मुझे नाम वाम लिखेंगे। और ये जो आपको सारी चीज़ें दे रहे हैं ना, सारी सस्ती में दे रहे हैं। शायद आप कहीं और वेबसाइट पे जाके देख भी लो, सस्ती में चाचू दे रहे चीज़ें, ठीक है। तो ये ब्लॉग है इसका, छोटा छोटा बना रहा है यार। कैमरा मुझसे समझ क्यों नहीं रहा, ये वो नीचे हो रहा है यार। हाथ में दर्द हो स्टिक ना पूरी होगा, फ्लैश लाइट। ओ भाई यार, अभी तो बच्चों की ईद गई है, अभी तो बच्चों की ईद गई है।
जानने के बाद। अब तो भाई शौकीना तैयार होना भाई, तैयार होना, अपनी ईद आ रही है, अपनी असल ईद वही आएगी, तो अभी आ रही है, तो बकरा के इंशाल्लाह हम लोग आएंगे। सब्सक्राइब कर दिया करो यार, तुम तो सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे यार। 50% लोगों ने मुझे सब्सक्राइब करा हुआ यार, 50% जल्दी से दबाओ, ताकि थोड़ा रोकड़ा सोकड़ा है और मोनिटाइज हो। चैनल मेरा मोनिटाइज भी नहीं हुआ यार चैनल, और जो मैंने शॉर्ट डालता ना गेमिंग अकाउंट, अब डिलीट हो गया, वो डिलीट हो गया। नहीं यार, अब मैं क्या करूँ यार, नहीं है, वो किसी ने मुझे कमेंट भी नहीं करा जो मुझे बता सके। एक सेकेंड ना, सुराग से देख लो यार, देखना तो पड़ेगा। कोई लड़की और तो सभी जगह खड़े होना है उनको, इसी टाइम जिस टाइम में व्लॉग आ जाओ इस टाइम में बाहर खड़े हुए सारी लड़कियाँ। अब मैं क्या करूँ, व्लॉग तो नहीं सकता, तो कर बैठे। और भाई इधर रमज़ान में आपके पेपर होते ना आपके भाई है। देखो मेरा बहुत प्लान था व्लॉग बनाने का, यार डीमोटिवेट हो रहा था यार, ना सब्सक्राइबर आ रहा है ना व्यू आ रहा है, मेरा दिल ही नहीं करता। रमज़ान पूरा 1 महीना मैंने व्लॉग नहीं बनाया। अब मुझे थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिली, मेरे सब्सक्राइबर बढ़े, और टिकटॉक की आईडी मैंने मेंशन करी, उसको लाइक करो, फॉलो करो, ठीक है। और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मेरा ये चैनल है ना, इसका 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा नहीं हुआ ना, मैं इस चैनल से अर्निंग करता हूँ। ये कुछ नहीं करता कि मत समझो यार ये रेफर कर चीज़ेगा, ये पैसे ना इनकम आती है, पर ईदी सही ना, झूठ वूठ नहीं बोलना मैं, ठीक है। अब ना मैं आपको बोलना, मेरे पास होती 6500 ईदी, अब मैं ना एक गन ले रहा था 1500 रुपये की फुल हुई थी, मतलब 1500 की। वो गन ना मुझे मिली नहीं, वो अंकल कहते हैं अब वो स्टॉक ख़त्म हो गया उस गन का, तो मुझे मिली नहीं। वो मैंने अपनी अम्मी के पास रखवाए हुए थे, तो अभी मैं अपनी अम्मा से 1500 रुपये, अम्मी से मैं 1500 रुपया लेके आपको भाई लेगा ब्लॉगिंग के, तो भैया आप देख ले रहा यार ब्लॉग, थोड़ा सब्सक्राइब करो। और मेरे गेमिंग की भी इस चैनल में वीडियो डाल रहा हूँ, क्योंकि यार वो चैनल डिलीट हो गया, मेरा दिल नहीं कर रहा है यार वो चैनल बनाना। अगर आप मोटिवेट करो तो बनाएंगे गेमिंग चैनल, और गेमिंग का आपने वीडियो देख लो, इस चैनल पे थी एक माई फर्स्ट वीडियो, एक और वीडियो डालिए, सेवे कलर दिला के मैंने खरीद, और मैं रिकमेंड करता हूँ आपको एक चीज़, MSA.customize या गाइस एक भाई क्यों बैठा वो एक सेकंड, गाय बाहर का व्यू तो दिख रहा है, पता नहीं वीडियो देखनी पड़ेगी, कोई आया है फिर नहीं होता, तो अभी तो अपन चल बस जुब्बा है कल यार, जुब्बे के रात को तो कल पता है, फिर जुब्बा मेरा फेवरेट था यार। आज मैं आपको अपनी बचपन की वीडियो फोटो दिखाऊँ, तो आज 3, 2, 1 दिखाऊँ या फिर नहीं दिखाऊँ, फिर देख लो, तो फिर आप सही कसम खा के बोल रहा हूँ मैं, मेरा एक छोटा भाई है भाई जिसका फेस रिवील नहीं करा, हम दोनों बचपन बिल्कुल टिकटॉक कॉपी लगते थे, तड़वा लगते थे। अब बताओ क्या, लेकिन अब थोड़ी बड़े हुए तो शक्ल थोड़ी चेंज हुई है, लेकिन अब पैदा दोनों ना सऊदिया में पैदा हुआ, ठीक है। ये देखो बड़ा यकीन नहीं आ रहा, तो ऊपर देखो यार, ये देखो ये आपका भाई है जो बचपन में, मेरा अब्बू ने लिया था यार एक मोबाइल है, इसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो आगे मैंने बनाई, A14 है, अभी तो हमने यूज़ कर लिया यार, इसके बाद ही लिया था डब्बा यार खाली, उसका जो टूटा फूटा बैग कवर था ना, वो तो बैग तो चले यार, एक तो गली वो बहुत छीन रहा है किसी के, अभी क्या करना। तो गाइस व्लॉग शायद लंबा हो गया, आज का व्लॉग करते हैं, तो अल्लाह हाफिज़।